हेलो व्हाट्सअप गाइस, दिस इज दानिश खान अगेन विद अ न्यू वीडियो। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि गाइस जब से पबजी मोबाइल का 0.12.0 अपडेट आया है उसमें एक नया ग्लिच जो है वो वर्क कर रहा है। वो कई मतलब यूजर्स के फ़ोन में वर्क कर रहा है। सो उसे हम किस तरह से फिक्स कर सकते हैं उसके बारे में आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, जो ग्लिच है उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं कि जो ग्लिच है वो क्या है। सो जो बंदा है वो मान लीजिए हम लोग प्लेन से जंप करते हैं तो उसके बाद क्या होता है कि जंप करने के बाद हमारे ना ही पैराशूट खुलता है। हम लोग मतलब जंप करने के बाद सीधा ज़मीन पर गिरते ही जाते हैं और फिर नीचे गिर जाते हैं। मतलब ना ही इस पे पैराशूट खुलता है, ना हम अपनी जो लोकेशन है उसे चेंज कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि हम इसे किस तरह से फिक्स कर सकते हैं वो हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। सो गाइस, मेरा नाम है दनिश खान, आप देख रहे हैं दनिश किंग स्टूडियो। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक बात क्लियर कर दूं कि ये जो नया अपडेट आया है ये ग्लिच है उसी में आया है। लेकिन अब कई बंदे बोलेंगे कि जो ग्लिच मान लीजिए नया अपडेट में आया है तो हमारे फ़ोन में ग्लिच वर्क क्यों नहीं कर रहा है। सो गाइस, मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्लिच आया है ये आपके नेटवर्क के साथ मिल के वर्क करता है। सो अगर आपके फ़ोन में ये जो ग्लिच है वर्क कर रहा है, सो मैं आपको बता दूं कि आप इसे किस तरह से फिक्स कर सकते हो। सो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली अपना जो नेटवर्क है उसे चेंज कर देना है। जी हाँ गाइस, यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो आपके मतलब नेटवर्क की है। सो आप अपने जैसे ही नेटवर्क को चेंज करोगे आपका जो ग्लिच है टोटली बंद हो जाएगा। सो आपका जो नेटवर्क है वो इस ग्लिच को करने में हेल्प कर रहा है किसी न किसी तरीके से। मतलब हर बंदे का अलग अलग वो है। मान लीजिए आपको इस ग्लिच को फिक्स करना है तो आप अपने किसी दूसरे सिम कार्ड से इस गेम को खेल सकते हो या फिर किसी के वाईफाई हॉटस्पॉट से किसी के भी उससे दूसरे नेटवर्क से खेल सकते हो। यहाँ पर मेरा सिंपली कहने का मतलब ये है कि आप अपने नेटवर्क को चेंज करिए, इसमें टोटली आपके नेटवर्क का प्रॉब्लम है। सो गाइस, मैंने आपको बता दिया कि इसमें मतलब कौन सा प्रॉब्लम है, आप इसे किस तरह फिक्स कर सकते हो। सो गाइस, मैं इसी तरह की वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। अगर ये वीडियो पसंद आई आपको तो वीडियो को लाइक शेयर और अगर चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना है बिल्कुल मत भूलना, उस पर मैं आपको नई नई वीडियोज़ के अपडेट्स देता रहता हूँ। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए बाय बाय, कीप स्माइलिंग, स्टे वॉच, स्टे सब्सक्राइब्ड।